بسم الله الرحمن الرحیم. تمام کولیگز لیگل پروفیشن کے اندر کو دبئی سے آج سلام. 3 سال کے بعد چھٹی لینے کا بیچ میں موقع ملا, تو آئی تھاٹ کام سے تو چھٹی لی ہے لیکن لیکچر سے نہیں لی جا رہی, بیکاز آج کل آپ سے کافی اپریسیشن وغیرہ مل رہی ہے. اینڈ آئی ڈڈ ناٹ وانٹ کہ یہ جو لیکچر تیار کیا تھا یہ اسٹیل ہو جائے. سلائڈس تو میں آلریڈی پہلے شیئر کر چکا ہوں, پی ڈی ایف اور سلائڈس کے لنکس آلریڈی بیچ میں یہ یوٹیوب کے اندر جہاں پہ بیچ میں اپلوڈ کیا گیا وہاں پہ آپ کو لنکس بھی بیچ میں مل جائیں گے ڈسکرپشن کے اندر. آج کا لیکچر از کوائٹ یوزفل بیکاز میں نے یہ بیچ میں دیکھا کہ ایک تو کتابوں کے اندر جو قوانین چھاپے جاتے ہیں, اسٹیچوٹس یا رولز وغیرہ, یا تو انکمپلیٹ ہوتے ہیں یا آؤٹ آف ڈیٹ ہوتے ہیں یا پھر ایکچولی اویلیبل ہی نہیں ہوتے. سو آج ابتدا کے اندر تو میں نے یہ لیکچر شروع کیا تھا. آج کے لیکچر کے ٹاپک ہے گائیڈ ٹو فائنڈنگ پاکستان ریلیٹڈ اسٹیچوٹس اینڈ رولس. پاکستان ریلیٹڈ اس لیے لکھا ہے پاکستان کے اندر پروونسز اور گلگت بلتستان اور اے جے کے قوانین بھی بیچ میں, اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے قوانین وغیرہ ان کے بارے میں بھی بات کریں گے. اوریجنلی تو میں نے یہ قانون یہ جب لیکچر بنایا تھا تو دس لیکچر واز پرنسپلی پنجاب کے بارے میں ہی میں نے فوکس وغیرہ لکھا تھا, بٹ دین آئی بیسکلی تھاٹ بیکاز بے شمار سندھ سے دوست, بے شمار دوست ایکچولی اسلام آباد سے کافی اپریشیٹ کرتے ہیں اور فالو کرتے ہیں, آئی تھاٹ کہ ان کو بھی بیچ میں ان کے لیے بھی یہ یوزفل بنانے کے لیے اس کو کوریج دی جائے. تو لیکچر کا اسکوپ تھوڑا سا بیچ میں بڑھ گیا اور گائیڈ ٹو فائنڈنگ پاکستان ریلیٹڈ اسٹیچوٹ اینڈ رولس کے بارے میں کہ آپ کو ملیں گے کہاں کہاں سے, بیکاز ابتدا کے اندر دوستوں نے بیچ میں خاص طور پہ اب اگر آپ بطور ایسوشیٹ کسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں یا آپ ایون اپنے آپ ذاتی طور کے اوپر کام کر رہے ہیں تو وہ ون پرابلم یو ول آلویز فائنڈ اس کے اسٹیچوٹس کہاں سے ملنے ہیں. تو اس کے بارے میں دو طریقے ہوتے ہیں اس کو ڈھونڈنے کے, ایک تو آپ آن لائن بیچ میں دیکھ سکتے ہیں, انٹرنیٹ کی بے شمار سہولت ہو گئی اور آئی ایم کوائٹ پراؤڈ اور اچھا بیچ میں لگتا ہے کہ بے شمار گورنمنٹ آف پاکستان اور پروونسز کی گورنمنٹس نے بے شمار چیزیں اویلیبل کر دی. اور دوسرا اگر آپ آن لائن نہیں ڈھونڈ سکتے تو مینیول تو آپ کو ویسے بھی بیچ میں کرنا آنا چاہیے کہ پی ایل ڈی کے فیڈرل اسٹیچوٹس پروونشل اسٹیچوٹس میں سے کیسے کریں گے, قوانین میں سے کہاں کہاں سے بیچ میں ڈھونڈے جا سکتے ہیں, پی ایل جے کے اندر بھی بیچ میں اسٹیچوٹس چھاپے جاتے ہیں ان کے بارے میں بھی آج ہم بات کریں گے. سو لیٹس موو آن. سب سے پہلے تو پاکستان سے ریلیٹڈ اسٹیچوٹس کون کون سے کس نوعیت کے اویلیبل جو اس لیکچر میں ہم کور کریں گے. ایک تو فیڈرل اسٹیچوٹس, ایز یو نو پاکستان ایک فیڈریشن ہے اور پورے پاکستان کے اوپر جو فیڈرل لیول کے اوپر قوانین بنائے جاتے ہیں پارلیمنٹ سے وہ فیڈرل اسٹیچوٹس کہلائے جاتے ہیں, اور مختلف ڈپارٹمنٹس نے ان کے تحت جو رولز بیچ میں بنائے جاتے ہیں قوانین کے تحت ان کو آپ اسٹیچوٹری رولز کہیں گے یا نان اسٹیچوٹری رولز کہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ آپ بیچ میں جانتے ہیں جو 4 پروونسز اویلیبل ہیں, گلگت بلتستان کا آئی ایم ناٹ ویری شیور اس کا ایگزیکٹ کیا اسٹیٹس ہے پریزنٹلی, بٹ پروونشل اسٹیچوٹس بھی اور رولز بھی اگر آپ نے ڈھونڈنے ہوں تو کہاں پہ, خاص طور پر پنجاب میں بیٹھے ہوئے اگر سندھ میں یا سی ڈی اے کا کوئی مقدمہ ہے کیپٹل ٹیریٹری میں ہو رہا ہے, KPK میں, میں نے تو آزاد جموں اینڈ کشمیر میں بھی جا کے کیسز کیے, تو ان کے اسٹیچوٹس کیسے ڈھونڈے جائیں گے اور ان کے رولز کہاں سے بیچ میں فالو کیا جائیں گے. بہترین بندے کی کوشش ہوتی ہے بیکاز اپ ٹو ڈیٹ آپ کو پھر بھی بیچ میں ایشو وغیرہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی کھٹکا لگا رہتا ہے, مگر نیٹ کے ذریعے ایٹ لیسٹ یو کین سم واٹ اشور کہ جی جو چیز آپ کے سامنے آ رہی ہے پھر آپ گوگل میں اس کو سرچ وغیرہ کریں کوئی تبدیلیاں وغیرہ تو نہیں آئی, موسٹ آف دم ٹین ٹو بی اپ ڈیٹڈ. گلگت بلتستان کے اسٹیچوٹس, فاٹا اور پاٹا جو پہلے ہوا کرتا تھا فیڈرلی ایڈمنسٹریٹڈ ٹیریٹریز اور پروونشلی ایڈمنسٹریٹڈ ٹرائبل ایریا سوری ٹرائبل ایریاز اور فیڈرلی ایڈمنسٹریٹڈ ٹرائبل ایریاز اب تو کے پی کے میں ضم ہو گئے, مگر ابھی بھی کوئی کیسز وغیرہ اس نوعیت کے آپ کو بیچ میں چلتے ہوئے مل جاتے ہیں. اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹریز کے قوانین ان کے بارے میں بات کریں گے کہاں سے یہ بیچ میں آپ کو آن لائن مل سکتے ہیں. فیڈرل اسٹیچوٹس کے لیے تو دیکھیے بہت زبردست بیچ میں انہوں نے ایمس سے کہ انہوں نے کافی اچھی فیڈرل لیول کے اوپر کام کیا گیا, ایک تو پاکستان کوڈ آپ کو آن لائن مل جاتا ہے اور دوسرا اگر آپ کو وہاں پہ بیچ میں نہیں مل رہا کم ہی آپ کو ایسے اسٹیچوٹس ملیں گے, مگر رولز یا ان کے نیچے اگر کوئی ریگولیشنز بنی تو وہ آپ کو میں نے اور لیکچرز میں بھی بتایا ہے کہ آپ کو چاہیے جس نوعیت کا آپ کا مقدمہ ہے یا قانون ہے اس کا اگر کوئی ڈپارٹمنٹ بنا ہوا اور اگر اس کی ویب سائٹ ہے تو عموماً اس کی کاپی وہاں پہ بیچ میں ڈال دی جاتی ہے.
चंद डिपार्टमेंट्स हावेवर कोशिश करते हैं कि जी वो जो जो भी कानून है उनको छुपाया जाए या रेगुलेशंस, ताकि पता ना चले बीच में, टॉप सीक्रेट ना भी हो तो बीच में, इसलिए कि लोगों को अपने हकूक सिक्योर करने में या सू करने में आसानी ना मिले। तो वो कानून कहाँ से मिलेंगे? पीसीबी फॉर एग्जाम्पल, कॉन्स्टिट्यूशन, और भी बीच में इस तरीके से मामला वगैरह बीच में मैंने देखे कि कई डिपार्टमेंट्स का पॉइंट ऑफ व्यू ही ये होता है कि डिले किया जाए डिपार्टमेंट्स को। हावेवर फॉर एग्जाम्पल सीडीए की अगर आप वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पे उनके जो बायलॉज और कानून है, इसी तरीके से एलडीए के जो है वो आपको वहाँ पे उनकी वेबसाइट्स पे मिल जाते हैं। एफबीआर के टैक्सेशन के बेशुमार आपको कानून मिल जाते हैं। और अगर आपको ना मिल रहे हो तो नेशनल असेंबली की वेबसाइट भी चेक करें। सो सबसे पहला तो आपको मैं ये दिखाना चाहूँगा, पाकिस्तान कोड के नाम से एक वेबसाइट मौजूद है जो गवर्नमेंट पाकिस्तान कोड .gov, गवर्नमेंट की अमूमन जो वेबसाइट्स होती हैं वो .gov और आगे पी के आपकी कंट्री पाकिस्तान हो गया। तो अगर ये वाला बीच में चेक कर लिया जाए, ये आपको खोल के बीच में दिखाते हैं, इसमें आप देखेंगे ये तस्वीर तो मैंने बीच में अपलोड कर दी हुई है इसकी, देखने में कुछ इस तरीके से। इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो कि आपको आपके देखने में गुजरे। सबसे पहली चीज़ तो पाकिस्तान कोर्ट के अगर आप वेबसाइट के ऊपर बीच में जाएँ तो आपको ऑप्शन इंग्लिश और उर्दू में मिलती है। इट्स वेरी क्रेडिबल क्रेडिटेबल कि उर्दू के अंदर भी अब ये बीच में अवेलेबल करते हैं, बट प्रिंसिपली चूंकि हम अमूमन इंग्लिश में काम करते हैं, लेट्स टेक अ लुक एट द इंग्लिश वाली वेबसाइट। यहाँ पे आप देखिए जिस तरीके से सेटअप वगैरह हुआ, इट्स नॉट कम्प्लीटली अप टू डेट बिकॉज 2 दिन पहले नैब ऑर्डिनेंस के अंदर अमेंडमेंट्स आई हैं। वो अमेंडमेंट्स नहीं है, ये वो पुरानी वाली अमेंडमेंट्स अभी तक यहाँ पे बीच में मौजूद है, तो लेटेस्ट फॉरन उन्होंने अपडेट नहीं किया हुआ, इमीडिएटली नहीं होता वो आपको शायद नेशनल असेंबली के भी नहीं, चूंकि ऑर्डिनेंस है वहाँ पे भी नहीं, आपको अमूमन व्हाट्सएप से ही ऐसे कानून वगैरह पकड़ने पड़ते हैं। अच्छी चीज़ क्या है इस वेबसाइट के ऊपर, फॉर एग्ज़ाम्पल मुख्तलिफ टाइटल सर्च या वगैरह आपने जो भी बीच में करना है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने आर्बिट्रेशन का कानून देखना, आप आर्बिट्रेशन लिखा टाइटल सर्च के अंदर देखें तो उसके ये आपको 2011 का भी बीच में, आज 1940 का भी बीच में आ गया, और भी जहाँ जहाँ बीच में। अब इसमें देखिए वेबसाइट के अंदर दो तीन चीज़ें वगैरह हैं, ये तो आपको यहाँ पे डाउनलोड नज़र भी आ जाता है, और अच्छी चीज़ ये कि कॉपी पेस्ट भी आप कर सकते हैं, जो कि समथिंग लाइक पाकिस्तान लॉ साइट पे आप नहीं कर सकते। दूसरा, इनको अगर आपने डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे इसके ऊपर जाके प्रिंट एंड डाउनलोड पे करें, और फिर डाउनलोड नाउ पे करें तो आपको ये बीच में यहाँ पे आप डाउनलोड आप कर लेते। मसला इसके अंदर सिर्फ ये आता है कि सारी हर फाइल का नाम पाकिस्तान कोड के तौर के ऊपर करता है, तो मैन्युअली आप इसको सेव तो कर लेंगे लेकिन फिर बैठ के आपको उनको रीनेम भी बदस्तूर करना पड़ेगा। सो ये कवानीन बीच में मौजूद हैं जो कि आप देख सकते हैं। फेडरल गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन की एक का भी पूरा पीडीएफ यहाँ पे बीच में मौजूद है, रेकमेंड कि आप डाउनलोड करें, और समवट अप टू डेट 2017 तक इन्होंने बीच में अप टू डेट करके बीच में रखा हुआ है। और इसके साथ साथ क्रिमिनल लॉज वगैरह ये सारी लिस्ट ऑफ लॉज भी बीच में अवेलेबल है, ये तो है। अच्छा, अच्छी चीज़ ये है कि कैटेगरी के वाइज भी इन्होंने कर दिए क्रिमिनल लॉज, ये सारे के सारे अगर आपने देखने हैं, इस्लामिक रिलीजियस लॉज और अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अंदर भी कवानीन कर दिए, और क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के तारीख के मुताबिक जैसे जैसे ये बीच में कवानीन होते हैं, इट्स वेरी यूजफुल आपने ये रख दिया। और डिवीजन वाइज भी कि आपने कौन सी एविएशन डिवीजन, गवर्नमेंट की डिवीजन से ताल्लुक रखने वाले ये कवानीन है वो उन्होंने आप कर दिया, वो तो ओवरऑल काफ़ी लॉजिकल वेबसाइट है जो कि इन्होंने आपके लिए बीच में कर दिए। प्राइमरी लेजिस्लेशन तो है ही, बट आप सेकेंडरी लेजिस्लेशन पे करें तो इसे क्लिक करें तो ये भी आपके सामने बीच में आ जाएगा। ये हैं तमाम रूल्स और रेगुलेशंस जो इसके तहत अमूमन रूल्स ही यहाँ पे बीच में नज़र आ रहे हैं, जो बीच में बने हैं वो आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे सारे के सारे। और दैट इज़ एन एक्सेलेंट थिंग अबाउट दिस इज़ वेल कि आप मोस्ट ऑथेंटिक सोर्स से आप कवानीन पकड़ रहे हैं। बिकॉज फॉर एग्जाम्पल मैंने ये देखा है कि किताब रिसेंटली मैं एक मुकदमा कर रहा था, पकड़ ली, उसके अंदर रूल्स ऑफ बिजनेस जो थे वो अनअमेंडेड 18वीं तरमीम से पहले के हाथ में लग गए। बाद में जाके ये पता चला कि रूल्स ऑफ बिजनेस, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप बीच में अगर चलें, ये देखिए यहाँ पे रूल्स ऑफ बिजनेस अप टू डेटेड, यहाँ रूल्स ऑफ बिजनेस क्या, वो रूल्स जिनके तहत बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान चलती है और अपना बिजनेस बीच में कोऑर्डिनेट करती है, ये अप टू डेट 18वीं तरमीम के बाद यहाँ पे मौजूद है, ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसमें अच्छी चीज़ ये है कि बहुत लॉजिकली किया, वर्जन और अमेंडमेंट्स भी ये यहाँ पे बीच में कर देते हैं,
बात तो अच्छी लिखी है, लेकिन यहाँ पे इट वुड बी यूजफुल कि मुख्तलिफ अमेंडमेंट्स कब होती नहीं है, किस तरीके से होती नहीं है, यहाँ पे इनकॉर्पोरेट किया जाए, मगर इस पे क्लिक करने से आप देख रहे हैं कि नहीं आ रहा। किस प्राइमरी लेजिस्लेशन के साथ ये बीच में लिंक्ड है वो भी देखिए, इसके अंदर आपने बीच में लिखा लेकिन उसका कुछ नहीं आ रहा। डाउनलोड करने में और कंप्लीट लॉ के लिए और कंटेंट्स, अगर आपने सिर्फ देखने हो कंटेंट्स पे क्लिक करने से वो आपके सामने वंस अगेन नहीं आ। एज आई एम सेइंग दिस इज अ वेबसाइट अंडर डेवलपमेंट, सो ओवर टाइम आई एम होपिंग इट विल कीप गोइंग फ्रॉम स्ट्रेंथ टू स्ट्रेंथ एंड इट विल टर्न आउट वेरी वेरी वेल। इसकी तरफ अभी हम थोड़ी देर में आएंगे। इसी वेबसाइट के ऊपर पाकिस्तान पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो वेब पेज है उनके कवानीन के बारे में उनका एक अलहदा है लिंक, सिंध का अलहदा लिखा, बलूचिस्तान का अलहदा, केपीके का अलहदा और मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस का, इसकी तरह भी बीच में आगे जाके बात करेंगे, इनका भी अच्छा काफी बीच में पेज लगा हुआ है। तो वी विल कम कम बैक टू दिस शॉर्टली। ये तो आपके सामने आ गया मिनिस्ट्री पाकिस्तान कोड के बारे में। अब अगले सफ़े के ऊपर चल के आपको दिखाते हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ का एनुअल, एक सेकेंड इसके अंदर ये गलत नजर, गलती एक नज़र आ रही है, इसको मुझे ठीक कर लेने दीजिए, बेहतर है कि समटाइम्स कोशिश करता हूँ कि गलतियाँ ना हो, मगर कलेक्शंस। अच्छा ये बड़ा ज़बरदस्त मुझे एक चीज़ यहाँ पे बीच में ढूंढते ढूंढते ही बीच में मिली है, वो मैंने कहा आपसे मैं बीच में शेयर कर दूँ। मिनिस्ट्री ऑफ लॉ की वेबसाइट के ऊपर अगर आप बीच में जाएं, ये बीच में लिंक बना हुआ है इस तरीके से, इसको आपके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ऐड करते हैं, यहाँ पे आप एक ऑप्शन देखेंगे लॉ कलेक्शंस के नाम से, यहाँ पे ऊपर लिखा हो, इस पर अगर आप जाकर क्लिक करें तो हर साल जो कवानीन बीच में बने हैं 2018 में फॉर एग्जांपल जो कवानीन बने हैं उस पर आप जाके क्लिक करें तो उस साल के जितने कवानीन हैं वो सारे के सारे, और लगता है गजट के अंदर से सारे के सारे रिप्रोड्यूस करके आपकी सहूलत के लिए वो इकट्ठे बीच में छाप देते हैं। 2019 का तो खैर अभी तक नहीं आया, मगर दिस इज इनक्रेडिबली यूजफुल क्योंकि आपके पास ना सिर्फ वो आप यहाँ पे देखेंगे कानून होता है बल्कि गजेट की कॉपी होती है, और आप भी जानते ही होंगे कि लॉ कम्स इनटू इफेक्ट जब के बीच में गजेट में बीच में छपता है, और इस लिहाज से ये इट्स वेरी वेरी यूजफुल कि अगर आपसे कभी कोई जज पूछता है कि जी भाई गजट के अंदर कभी ये चीज छपी तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं, और ओरिजिनल टेक्स्ट ये सबसे ज्यादा मुस्तनद है, सबसे ज्यादा ये यूजफुल है, ये आपके लिए यहाँ से बीच में अवेलेबल हो जाता। तो दूसरी ये वेबसाइट मिनिस्ट्री ऑफ लॉ की एनुअल कलेक्शन, उनके पेज के ऊपर जाके इसके ऊपर कलेक्शन के वर्ड पे करेंगे तो बाई ईयर इन्होंने डिवाइड अप किया हुआ, विच आई फाइंड टू बी वेरी यूजफुल। अब आगे आ जाइए, ये तो फेडरल लेवल के ऊपर हम बीच में बात कर रहे थे, वहां पे आपको मैंने ये बीच में फेडरल लेवल के ऊपर दिखाया था कि पाकिस्तान कोड वाले पेज के ऊपर अगर आप नीचे अगर आप अंग्रेजी वाले में आप नीचे जाएं, होम चलें, तो यहाँ पे प्रोविंसेस के बारे में सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा पंजाब कोड। अगर आपने पंजाब के बारे में स्टैट्यूट से रूल्स वगैरह ढूंढने तो बहुत यूजफुल बीच में का मौजूद है यहाँ पे पंजाब कोड के नाम से, पंजाब कोड डॉट, इट्स अनफॉर्चुनेट यहाँ पे नॉर्मली मैं पंजाब कोड डॉट जी ओ वी डॉट पी के अगर आप बीच में एड्रेस लिखेंगे तो आप वहाँ पे नहीं जा सके, पंजाब कोड डॉट पंजाब डॉट जी ओ वी डॉट पी के है। तो कानून जो है सारे के सारे पंजाब के लॉज वगैरह, लॉज और रूल्स अलहदा अलहदा मौजूद हैं, और अच्छी चीज़ ये है अल्फाबेटिकल क्रोनोलॉजिकल और जैसे थीम वगैरह के मुताबिक ये सारे के जी का सिविल लॉ के हैं, आर्बिट्रेशन के हैं, किस चीज़ से ताल्लुक रखने वाले सारे इकट्ठे कर दिए, रिपीट लॉज अलहदा बीच में इन्होंने बनाए। आई मीन इट्स वेरी नाइस टू सी के मुख्तलिफ प्रोविंसेस ने मुख्तलिफ अंदाज में इनको अपनी सिंध के साथ जब आप बीच में करेंगे ना तो इट्स क्वाइट यूजफुल टू चेक आउट कि उनके साथ किस तरीके से किया। ये फॉर एग्जांपल 2010 का रिपील लॉ कौन सा हुआ है, पंजाब प्राइवेट प्राइवेट इंफ्रास्ट्रक्चर वाला का इसके अंदर, और इसके अंदर चूंकि रिपील हो रहा है अगर आप नीचे जाके देखेंगे पिछला कानून वगैरह, सो ओवरराइडिंग पावर टू मेंड पावर टू
ओवरराइडिंग प्रोविजन यहाँ पे भी बीच में डाली हुई है। अच्छा प्लस दूसरी अच्छी चीज़ क्या है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इट जस्ट गोज अहेड एंड टेक्स यू टू द रेलेवेंट सेक्शन एज वेल। तो ये हाइपर लिंक होके भी बीच में सारे के सारे बनाए गए हैं, बट इट्स वेरी स्ट्रेंज। क्या ये रिपील हो गया है इसलिए बीच में ये लिखा हुआ है कि आई बिलीव शायद ये है, इसके अंदर नहीं लिखा हुआ कि ये रिपील किसी चीज को कर रहा है। आई बिलीव ये जो अगर आप बीच में देख रहे हैं जो लॉ कवानीन 2010 का, अगर कोई रिपील हो गया 2010 में कानून आया था, ये इट्स स्ट्रेंज कि इन्होंने यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि किस कानून के तहत रिपील हुआ, मगर कम से कम ये तो सहूलत हुई कि अगर आपका ख्याल है आपको ये चेक करना है कि कोई कानून रिपील हुआ है कि नहीं 19 में, फॉर एग्जांपल अगर आप देख लीजिए क्या ये सारे के सारे रिपील हुए हैं कि क्या किसी। हाँ पब्लिक एंड पंजाब पब 2019 का ये ऑर्डिनेंस है और इसने पिछले वाले कानून को, ये आप देखेंगे इसमें रिपील हुआ होगा, और ये रिपील एंड सेविंग में 53 अगर आप सेक्शन इसका देखिए, तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं इस हेयर बाय रिपील 2014 वाला जो हम पहले बीच में देख रहे थे, 14 वाला के, हाँ 14 वाला ही बिल्कुल। ये चीजें हैं पंजाब वाली बेसिकली, अगर आपने चेक करना दो। अच्छा पंजाब के अंदर एक तो पाकिस्तान लॉ साइट पे भी आप बीच में देख सकते हैं, वहां पे आप जाके अगर आप पंजाब वो उसके बारे में भी ब्रीफली टच करते हैं, मगर एक तो पंजाब कोड की आपको मैंने दिखा दी, और एज आई सेड ये यहाँ पे भी मेरे ख्याल में पंजाब लॉज डॉट जीओवी डॉट पी के नहीं है, आई बिलीव पंजाब, ये पंजाब खार पंजाब, ये पाकिस्तान कोड के बारे में था। पंजाब कोड के बारे में जैसे हम देख रहे हैं, पंजाब कोड डॉट पंजाब डॉट जीओवी डॉट पी के, पंजाब कोड डॉट पंजाब डॉट जीओवी डॉट पी के, पी कैपिटल हो और लोअर केस हो फर्क नहीं पड़ता। दूसरी वेबसाइट आपको ये दिखानी थी पंजाब लॉज की, इट्स वेरी स्ट्रेंज, समझ नहीं आई, शायद गवर्नमेंट चेंज हुई है इसलिए बीच में है, मगर देखने में ये आया है कि एक अलग पंजाब लॉज की एक अलग वेबसाइट मौजूद है और पंजाब कोड की, तो अगर एक में नहीं मिल रहा तो आप दूसरे के अंदर चेक करने की कोशिश करें, और ये पंजाब लॉज वाला तो डॉट जी ओ वी डॉट पी के तो वैसे ही है वेबसाइट। अब इसको अपडेट किया जा रहा है कि नहीं, कई दफ़ा होता है गवर्नमेंट चेंज होती है तो उस तरह से नया सिलसिला सेटअप करना चाहते हैं और पिछले वाले को टच नहीं करते। आई बिलीव पंजाब कोड इज द मोर रिसेंट वन, इस पे अगर आपने बीच में चेक करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर चल के देखते हैं तो लास्ट वाला 1860 से लेके आखिरी कानून पंजाब का जो 19 2, नहीं ये भी अपडेटेड है बल्कि 23/12/2, काफ़ी अप वेरी अप टू डेट है क्योंकि पिछले चंद दिनों के अंदर ही ये जो बीच में पंजाब का पब्लिक पार्टनरशिप का रिपील का दिसंबर 2019 के अपडेट्स यहाँ पे बीच में मौजूद हैं। सो दिस इज एन एसेंशियल साइट फॉर यू टू चेक आउट एज वेल, पंजाब लॉज डॉट जी ओ वी डॉट पी के। सो ये है, इसके साथ साथ एज आई वाज सेइंग कि पाकिस्तान लॉ साइट के ऊपर भी आपको कवानीन अगर आपने बेसिकली ढूंढने हैं तो वो आपको आप ढूंढ सकते हैं, लॉग इन कर लीजिए इसके अंदर जाके स्टैट्यूट सर्च में जाइए, और अगर आपने पंजाब का कोई पब्लिक एंड प्राइवेट पार्टनरशिप वाला देखना है तो पी में जाइए और उसके अंदर फिर यहाँ पे जाके सर्च हो सकता है कि नहीं, पब्लिक पंजाब पब्लिक, देखिए कंट्रोल एफ करके मैं सर्च कर रहा हूँ बीच में, पब्लिक एंड प्राइवेट पार्टनरशिप इंफ्रास्ट्रक्चर एक्ट 2010 का यहाँ पे मौजूद है, वहाँ पे 2014 का लिखा हुआ था और ये 2019 का आप यहाँ पे देखेंगे नहीं है। तो प्रोविंसेस के अंदर आई हैव सीन कि पाकिस्तान लॉ साइट हैज नॉट बीन ऑल दैट इतना ज्यादा अप टू डेट या यूजफुल, मगर अगर आपको कुछ और नहीं मिल रहा तो इट्स आल्सो वर्थ चेकिंग आउट एंड में जाके। मैनुअल रिसर्च के बारे में ये तमाम दूसरे प्रोविंसेस पे भी अप्लाई करेगा, मगर मैनुअल रिसर्च के बारे में करना ये होता है अमूमन दोस्तों को पता नहीं, पीएलडी सुप्रीम कोर्ट पीएलडी का किसको कितने सिंध मुख्तलिफ प्रोविंसेस का, तो उनको केस लॉ का तो पता होता है बट वो ये नहीं बीच में जानते, बेशुमार दोस्त हमारे के पीएलडी के फेडरल स्टैट्यूट्स और प्रोविंशियल स्टैट्यूट्स के भी एक्चुअली हिस्से आते हैं,
और उनके अंदर आप बीच में अगर एग्जामिन वगैरह करें तो वहाँ पे भी आपको ये कवानीन मिल जाते हैं। इम्पोर्टेंट चीज़ नोटिस करने की ये है कि अगर फॉर एग्जांपल 2018 की अगर आप रिसर्च कर रहे हैं कि ये एक कानून की, और वो 2018 की किताब में पंजाब में नहीं मिल रहा, 2019 में देखें, बिकॉज कई दफ़ा ये होता है कि ये स्टैट्यूट्स अगले साल की किताब के अंदर बेसिकली छपे हुए आपको मिलते हैं। सो अगर आपको एक साल में नहीं मिल रहा, अगले एक या दो साल उसके बाद के भी एग्जामिन कीजिए। कई दफ़ा होता है कि पुराने बीच में वहाँ पे रीप्रिंट कर दिया, वहाँ वहाँ पर जाके रीप्रिंट किए जाते हैं। पीएलजे स्टैट्यूट्स भी काफ़ी इसी तरीके से है, इट्स क्वाइट यूजफुल बिकॉज उसके अंदर कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि यहाँ पे बीच में पीएलडी स्टैट्यूट्स में नहीं छपी होती हैं, तो कभी कभार इधर मिल जाती है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ पीएलडी स्टैट्यूट्स के अंदर आपको नोटिस करने के लिए, ये मैं आपको सजेस्ट करूँगा दोस्तों को कि कई दफ़ा दूसरे सालों के अंदर तो ये बीच में छपता है ही, मगर ना तो आपको मैंने खैर बता ही दिया कि अगले साल के अंदर बेसिकली इसको चेक कर लिया जाए। अच्छा, दूसरा ये बताना चाह रहा हूँ कि कई दफ़ा सालों के अंदर उनमें उसमें लिखा होता है अवेलेबल इन द सप्लीमेंट। सप्लीमेंट इसके एक अलहदा हिस्से आते हैं जो बेशुमार लोगों ने नहीं खरीदे होते, वो आपने सारे पीएलडी फेडरल और प्रोविंशियल स्टैट्यूट से ले लेते हैं, मगर कई दफ़ा ऐसे एडिशनल पार्ट्स भी आते हैं जिसमें अलहदा स्टैट्यूट छापे जाते हैं। सो अगर आप अपने लाइब्रेरी कंप्लीट करनी है तो पीएलडी के सप्लीमेंट्स भी, सप्लीमेंटल जो बीच में छपे होते हैं, वो भी ज़रूर हासिल किया करें। बिकॉज एक फॉर एग्जाम्पल एक बहुत इंपॉर्टेंट एलडीए का के कानून के अंदर एक अमेंडमेंट एक्ट आया था, वो मेन किताब के अंदर मौजूद ही नहीं है, वो आपको वो सप्लीमेंट निकालना पड़ता है, और उसमें भी काफ़ी अजीबो गरीब से बीच में तरीके अंदाजे के अंदर लिखा हुआ। बट बताना ये चाह रहा हूँ कि दिस इज समथिंग यू माइट वांट टू चेक आउट सारे के सारे दोस्तों को। आगे चलें सिंध के अंदर, पंजाब के मुकाबले के अंदर सिंध गवर्नमेंट ने भी काफ़ी एक्सलेंट बीच में किया, और चूंकि पंजाब के अंदर आप देखेंगे कानून जो बनाया गया, उन्होंने दो वेबसाइट्स बना ली हैं, अंग्रेजी के अंदर हैं और आई डोंट बिलीव उर्दू के अंदर, लेट्स सी पंजाब वाली उर्दू के अंदर है कि नहीं, नहीं उर्दू के अंदर आपको ये नहीं बीच में पंजाब लॉस कम से कम नहीं देखती। पंजाब कोड भी देख लेते हैं, ये भी उर्दू में नहीं आपको बीच में मिलती। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज़ गजट नोटिफिकेशंस भी कवानीन के अंदर जो छपी हुई है ये यहाँ पे अवेलेबल कर देते। सर्विस रूल्स और जनरल रूल्स भी देखिए, इट्स वेरी वेरी यूजफुल। अच्छा, रूल्स ऑफ बिजनेस वंस अगेन प्रोविंशियल लेवल के ऊपर यहाँ पे अवेलेबल हैं, और पंजाब असेंबली के भी प्रोसीजरल रूल्स यहाँ पे आपके असिस्टेंस के लिए बीच में लगा दिए गए। सो और दूसरा इनका FAQ फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस भी एग्जामिन करेंगे क्या है किस तरीके से, बट छोटा सा बीच में सिलसिला है। ये तो हो गया, अब आपको सिंध वाला कानून आपको चेक कराते हैं, sindhlaws.gov.pk, इंग्लिश उर्दू और सिंधी के अंदर, नुस्खा सिंधी के अंदर मैंने एक एग्जामिन किया था, चंद ही कानून हैं जो कि सिंधी के अंदर ट्रांसलेट किए हुए हैं, मगर फ्रंट एंड अगर आप इनको देखें, एक्ट, ऑर्डिनेंस, रिसर्च, सिंध कोड सिंधी के अंदर भी अवेलेबल है, अटैच डिपार्टमेंट्स का भी बीच में मामला है, तो ये सारे के सारे इन्होंने यहाँ पे किए। आई मीन इट्स अनफॉर्चुनेट कि ऐसी चीज़ों के अंदर भी आप सबसे पहले या सबसे मेजरली आप बीच में ओहदेदारों के बीच में लगा देते हैं, वो जरूर मेंशन करें, कहीं नीचे करें, मगर देखने में इट्स नॉट वेरी, मीडिया गैलरी ऊपर लिखी हुई है, लेजिस्लेशन को नीचे एंड के अंदर बीच में डाला हुआ है, हेल्थ केयर एक्ट 2019 का, इसके ऊपर जाके देखते हैं। ये देखें, इन्होंने भी गजट के अंदर से बीच में डाला इस तरीके से देने से, नहीं अच्छा गजट में डाला वो, मगर इसके बावजूद अगर आप बीच में देखें तो ये कॉपी पेस्ट आप इसके अंदर से कर सकते हैं, थोड़ी सी फॉर्मेटिंग खराब हो जाती है, मगर एज यू सी सिंध की यहाँ पे मौजूद है। अंग्रेजी में मेन्यूज भी बीच में काफी अच्छे यूजफुल किए, इसी तरीके से KPK का kpcode.kp.gov.pk, kpcode.gov.pk इन्होंने यहाँ पे बनाई, इनकी भी सिमिलर कवानीन का उर्दू तर्जमा भी मौजूद,
रूल्स भी अलग है, मगर आपको मैं अभी बेसिकली सिर्फ ये दिखा रहा हूँ कि यू यू शुड ट्राई टू फेमिलियराइज योर सेल्फ विद दीज। मैंने तो बेशुमार खास तौर पर पंजाब के तो यहाँ पे बीच में पकड़ के डाउनलोड करके सारे ऑर्गेनाइज कर लिए, किसी एसोसिएट को बिठाइए और उसके जिम्मे लगाइए और वो तमाम के तमाम आपको डाउनलोड करके कर दे, ताकि अगर आप ऑनलाइन नहीं भी हैं तो आपके पास दफ्तर के अंदर अवेलेबल हो, और छापना है तो आप बेसिकली एग्रेसिवली बीच में इसको छापिए। खैर ये हो गया। इसके बाद सिंध स्टैट्यूट्स के बाद केपी के स्टैट्यूट्स तो आपको दिखा दिया। केपी को बलूचिस्तान का कोई इतना खास अच्छा नहीं है, बलूचिस्तान के लिए बलूचिस्तान स्टैट्यूट्स इसको आपको अनफॉर्चुनेटली इसका लिंक भी कोई नाम वगैरह कोई अच्छा नहीं है। आपको गूगल में ही जाके बलूचिस्तान लॉज अगर आप लिखें गूगल के अंदर, तो gov.bk का यहाँ से जाके वो आपको एक लिंक गूगल देता है .bk। मगर अगर आप इस तरीके से बीच में अप्रोच नहीं करेंगे और balochistan.gov.pk पे जाएंगे तो आप ढूंढते ही रहेंगे कि जी रूल्स एंड रेगुलेशन एक्शन लॉ किधर है, मुझे अभी तक नहीं मिल सके। डिपार्टमेंट वाइज ये देखें 2017 फाइलें हैं उन्होंने यहाँ पे बीच में ऑर्गेनाइज कर दी हैं, मगर डजंट सीम वेरी वेरी लॉजिकल वे जिस तरीके से इन्होंने किया है। डाउनलोड्स के होम पे अगर आप बीच में जाएं तो यहाँ पे ये देखिए ब्रोकन बीच में लिंक आ रहा है। बलूचिस्तान की वेबसाइट इज नॉट ऑल दैट गुड, मगर इसके अंदर अगर आप थोड़ा सा डिटेल में जाएं तो आपको आराम से काफी इंफॉर्मेशन फिर भी मिल जाती है। इस्लामाबाद के कवानीन आई ट्राइड लुकिंग आई कुड नॉट फाइंड, मुझे मिला नहीं कोई बीच में। ऑनलाइन उन्होंने वेबसाइट नहीं बनाई हुई अपेरेंटली, उसके लिए आप फेडरल लॉ बुक हाउस ने इस्लामाबाद लॉज के नाम से किताब छापी है। आई वुड रिकमेंड कि आप उसको बीच में जरूर जाके रिसर्च कीजिए और वहाँ पे बीच में एग्जाम देखिए। आगे जाके उसके बाद यहाँ पे मोमन साहब आए हैं, एक सेकेंड। खैर आगे जाके अगर आप बीच में इसमें एग्जामिन करें, ये दिस इज वेरी वेरी यूजफुल। अगर आप बीच में देखें आजाद जम्मू एंड कश्मीर के कानून, अगर आप कभी कभार आपको कोई मुकदमा मिले और आपने जाके वहां पे देखना ही है, अगर आपने रिसर्च करना है, तो उन्होंने काफी अच्छे तरीके से अपना किया हुआ है। law.ajk.gov.pk/law library के नाम से यहाँ पे लिंक है, ये गूगल में अगर आप डालें वहां से मिल सकता है। मैंने इसमें भी बीच में डाल दिया। यू कैन सी इट्स वेरी स्ट्रेंज, ये लगता है शायद इन्होंने टर्की से कॉपी किया, क्योंकि तस्वीर जो बीच में लगाई हुई है एजेके वालों ने, ये सारी की सारी टर्किश लगती है जो कि इन्होंने उठा के बीच में यहाँ पे अवेलेबल की है। एक तो ये आपके सामने है, मगर इनसो फार एज लॉ कानून की है और ये जो चीजें मौजूद हैं स्टार्टिंग फ्रॉम एजेके की इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन 74 की जो है 13वीं अमेंडमेंट तक सारे के सारे ये सारी चीजें मौजूद हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज नोट करने की, वो गूगल में भी मिल जाएगी यहाँ पे भी आ रही, इन्होंने सारे के सारे अपने कवानीन चार पीडीएफ की, बल्कि एक सेकेंड, एक दो तीन और ये सात, पता नहीं क्यों है ये सारे के सारे कोड्स, और 84 के बाद 81 के अंदर एक्चुअली ये है तमाम के तमाम, कम अज कम मोस्ट ऑफ द लॉज इन्होंने इकट्ठे बीच में एक डिटेल के इसके अंदर बीच में छाप दिया हुआ है। अगर आप प्रिंट आउट करना चाहिए डाउनलोड करना, 48 से 62 तक सारे कानून यहाँ पे बीच में डाल दिए। और अगर आपने पीछे जाके और कानून चेक करना है, लेट्स चेक आउट ये वाला जो बीच में है ये है 81 से 84 तक। इनके बेसिकली आपको पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करके आप बीच में एग्जामिन करें तो यहाँ पे भी आपको अवेलेबल है, या गूगल के जरिए इनको चेक फॉलो अप कीजिए या इनके तहत। खैर अब आगे चलें इसके अंदर, अब फाटा और पाटा के जो कवानीन हैं उसके बारे में, 31st अमेंडमेंट के बाद वो तो केपीके के अंदर बीच में मर्ज हो गया, मगर फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशन जो कि इनको रेगुलेट किया करता था वो अगर आपने एग्जामिन करना है तो आप गूगल के अंदर जाके फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशंस लिखें, और फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशन के अंदर, और इसके अंदर अगर आप बीच में एग्जामिन करेंगे, विकिपीडिया थोड़ा आपको बैकग्राउंड देता है, मगर जो सबसे यूजफुल आई फाउंड इज ये HRCP के ऊपर इसके बारे में बीच में लिखा हुआ है, मगर जो सबसे यूजफुल बीच में लिंक था वो ISJ.org.pk के वेबसाइट से होगा। वहां से अगर आप बीच में, ये लिंक आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल किया हुआ है, यहाँ से अगर आप बीच में उठा लें, एक सेकेंड, एक दफा मैं आपको दिखा लूँ कि देखने में किस तरीके का है। 2011 तक है बीच में ये, जाके हमने
इधर डाला और इसको जाके ihj.org.pk की तरफ अगर आप जी इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल जस्टिस में करें तो वहाँ पे उन्होंने ये सारे का सारा इसका बीच में टेक्स्ट आपको अवेलेबल कर दिया है। कॉन्ट्रोवर्शियल कानून था, उन्होंने बीच में इनको इसको ख़त्म किया, मगर अभी भी शायद बेशुमार चीज़ों के अंदर ये अभी रेलेवेंट हो रहा है। आई बिलीव सारे के सारे शायद एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज नहीं बीच में जाम हुए, कुछ शायद अभी भी बीच में मेंटेन कर रहे हैं। दिस इज समथिंग दैट नीड्स टू बी एग्जामिनड अलग। ये तो हो गया इसका। बीच में आगे गिलगित बल्तिस्तान की तरफ अगर आप जाएं तो वंस अगेन ऑनलाइन इसका कुछ अवेलेबल नहीं, लेकिन अगर आप हार्ड कॉपी इसकी देखें तो गिलगित बल्तिस्तान लॉज के नाम से किताब फेडरल लॉ हाउस ने छापी है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आपने अगर अपनी लाइब्रेरी को कंप्लीट करना तो वहां से आप ले सकते हैं। अच्छा, दूसरा पंजाब की हद तक 2019 तक, नवंबर 2019 तक जितने कवानीन थे उनकी पीडीएफ बनाकर मैंने जिप करके वे गूगल ड्राइव के ऊपर आपकी असिस्टेंस के लिए डाल दी है। ये एड्रेस बीच में मौजूद है, अगर आपने डाउनलोड करना है तो इसमें लोअर केस अपर केस का बीच में फर्क पड़ता है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड। मैं बीच में ये नीचे भी बीच ऐड किया हुआ है और मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर लोगों के साथ शेयर भी करता रहता हूँ, उसको आप एग्जामिन कर सकते हैं। यहाँ पे ड्राइव को अगर आप फॉर एग्जाम्पल खोलेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये तकरीबन सारे के सारे कवानीन और भी हैं बीच में। हमने आपके लिए 583 एक्चुअली कवानीन है पंजाब के, जो कि अप टू डेट हमने नवंबर तक आपके लिए करके मैंने बीच में जमा कर दी। उम्मीद है बाकी प्रोविंसेस के लिए भी आई विल बी एबल टू डाउनलोड एंड मेक देम अवेलेबल टू यू। चलें, ये तो इसका हो गया। नाउ वी गो बैक टू इसके ऊपर, ये लिंक आप बीच में देख लें। वीडियो के यूट्यूब के अंदर भी मैं ये लिंक अवेलेबल कर दूंगा। इन स्लाइड्स की पीडीएफ तो करूंगा ही करूंगा, मगर ये वाला भी बीच में लिंक कर दूंगा। अगर आपने पंजाब के कम से कम कवानीन उतारने तो यू कैन जस्ट एंजॉय दम। आखिर में छुट्टियों के अंदर बस इतना ही लेक्चर, दोस्तों को सिर्फ ये दिखाना था कि यू नीड टू बी फेमिलियर अबाउट दिस। ऑनलाइन बैठ के अगर आप इन साइट्स को विजिट वगैरह करें तो आपको बेशुमार यूजफुल चीज़ें मिल भी सकती हैं, और जितनी नॉलेज आप बीच में गेन करेंगे स्टैट्यूट्स के बारे में आपको पता चलेगा कहाँ से मिलेंगे, या अगर आप प्रिंट आउट करके अगर छपा के अपने पास बीच में रखते हैं तो बेहतर से बेहतर आपकी बीच में प्रैक्टिस होगी एंड यू विल बी इवन मोर इन अ बेटर पोजीशन। जितने ज़्यादा बेहतर इन्फॉर्म्ड होंगे उतना ज़्यादा बेहतर होगा। आखिर के अंदर आपको मैं अपना ईमेल एड्रेस mac@kayums.com, मेरे दफ्तर की बीच में वेबसाइट है kayums.com, और फेसबुक के ऊपर भी मैं आपको लिंक वगैरह बीच में यहाँ पे सामने दे रहा हूँ। आप ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, ज़रूर मेरे से डिस्कस कीजिए। अगर मैं आपके शहर में कहीं आपको नज़र आऊं, और बेशुमार इस्लामाबाद में और मुख्तलिफ जगहों पर जाता हूँ और दोस्त भी बेसिकली मिलते हैं, तो मुझे बेसिकली बहुत ज़्यादा इसमें इंकरेजमेंट होती है। एंड दिस इज़ समथिंग आई लुक फॉरवर्ड टू, आप दोस्तों से मिलना और आप दोस्तों के साथ डिस्कशन करना, बिकॉज ये काम करना खैर इबादत कहना तो चले इबादत की हद ही वगैरह, बट दिस इज़ समथिंग पॉजिटिव आई वॉन्ट टू कॉन्ट्रीब्यूट, और इसीलिए लेक्चर्स वगैरह ये बीच में कर रहा हूँ। मगर कभी कभार इनकरेजमेंट की भी ज़रूरत पड़ती है, और आप दोनों का दोस्तों की एक्चुअली तारीफ कर देना या वैसे बीच में कह देना या सब्सक्राइब करना, इसको ज़रूर लेक्चर्स के लिए सब्सक्राइब करें, तो से बेसिकली मेरी भी काफ़ी हिम्मत बनी रहती है। और शायद इसी शौक के अंदर मैं यहाँ पे बीच में दुबई में बैठ के आपको आपके लिए लेक्चर तैयार कर रहा हूँ, फैमिली के साथ यहाँ पे बीच में आया हूँ। बी एज इट मे, वंस अगेन आई होप पेश किया आपको, आप सारे दोस्तों को नया साल मुबारक, और उम्मीद है अगले साल के अंदर आपको और भी काफ़ी यूजफुल लेक्चर्स आपको देने का, तैयार करने का और शेयर करने का हमें मौका मिलेगा। थैंक यू वेरी मच जी, हैव अ नाइस ईयर।